तो वेलकम बैक टू चैनल। जैसे आप देख लीजिए, अब मेरा नाम है सुफियान भाई। अभी अपन जा रहे हैं जावा का टायर चेंज कराने। जावा के टायर में क्या हुआ बेटा क्वेश्चन तो बता दूं कि जावा का टायर ख़त्म हो गया है, लेकिन फटा नहीं है। द गुड थिंग इज़ दैट। तो ना पंचर हुआ है कैसे, तो इसमें अपन जाएंगे और जाके इसका टायर चेंज करवाएंगे। बहुत लेट हो गया और भाई गाड़ी जो हफ्ते भर से बैठी हुई है तो जगह पे बैठी गई है, हिल नहीं रही है। और भाई वैसे ही ग्राउंड क्लियरेंस कम है और अब तो पूरी दबी गई गाड़ी। भाई बिल्कुल नहीं हिल रही, गाड़ी जाम हो गई अपनी जगह पे। हो गई। ऑल्सो अपन ने नया कैमरा लिया है तो आपको क्वालिटी में चेंज दिख रहा होगा। तो बताओ भाई क्वालिटी कैसी लग रही है। साउंड सुन लो, अपन ने दोनों डीबी किलर निकाल रखे हैं। भाई देखो ना, स्टैंड एकदम ऐसे सीधा हो रखा है, गाड़ी एकदम ऐसे सीधे खड़ी हो रही है, मतलब बिल्कुल कुछ हवा वगैरह नहीं है। ऑल्सो गाइस न्यू फ़ोन, सब कुछ नया है अपना। ये देखो भाई, पूरे सेंटर में से पूरा टायर गया। ये धागे दिख रहे होंगे, ऐसे धागे पूरे में निकले हुए हैं। तो ये टायर में लीक हो रहा है और टायर ख़त्म भी हो गया है। तो चलो चलते हैं। एंड हियर वी आर ऑलमोस्ट देयर। एंड आई एम सॉरी भाई, बहुत टाइम बाद वीडियो आ रही है, महीना भर हो गया है। एंड बात ये कि मैं कोशिश पूरी करता हूँ यार, लेकिन अभी क्या टाइम वाइम नहीं मिल पा रहा था। और अभी फिर थोड़ा सा चलेगा, बिजी शेड्यूल चलेगा, तो एग्जाम से है और बाकी है। भाई मैं बता रहा हूँ, बायोलॉजी में साइकोलॉजी वालों की लाइफ नहीं होती है। तो भाई अपन ने अपनी बैराक यहाँ पे खड़ी कर चुकी है, अपनी चीता। एंड जो लोग भाई पुराने चैनल को जानते हैं, इसका नाम चीता है। अपने V3 का नाम क्या कहते हैं, वुल्वरीन है। बाकी ऑल्सो यार एक सैड न्यूज़ है, V3 अपन सेल कर रहे हैं। वजह वगैरह भाई कोई है नहीं। एक तो नहीं है बार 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 अच्छी आ जाएगा। बस ठीक है बात। तो भाई अपना टायर निकल चुका है और आपको दिखाते अपने टायर की कंडीशन। ये देखो अपने टायर की कंडीशन क्या हो गई थी। बीच में से पूरा चला गया था, ये पूरी लाइन दिख रही है, पूरा गया। और ये अपना लग रहा है तो भाई अपने इधर लग चुका है MRF का टायर। कौन सा मॉडल है ये? MRF
तो हाँ, MRF ज़ैपर एज, उसकी आप ग्रिप देख सकते हो। और अभी ट्यूब लगने जा रही है वापस। तो भाई फाइनली ट्यूब लग चुका है एंड नाउ इट्स टाइम फॉर द पॉप। इसमें अब हवा डलेगी। तो भाई फाइनली अपना टायर डन हो चुका है और अभी बज रहा है भाई रात के 9:30 एंड ये करवा के अपन बस घर निकलते हैं। बाकी आप चाहो तो आ सकते हो मान टायर्स। टायर आपको बेस्ट रेट में मिल जाते हैं विथ वारंटी। ये मोबाइल नंबर डिस्प्ले हो रहा होगा, बाकी डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। इसका एड्रेस भी मैं डिस्क्रिप्शन में आपको डाल दूँगा, तो आप आके चेकआउट कर सकते हो। ठीक है। तो भाई अपना टायर लग चुका है नया। अपन अब घर निकलते हैं। बिल भी अपन ने ले लिया है। तो भाई मतलब 9:30 बजे तक रात में खुली रहती है। बाकी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगी दुकान के बारे में, तो आप आ सकते हो, चेकआउट कर सकते हो। टायर सुपर बाइक, सुपर कार सबके टायर मिल जाते हैं यहाँ पे, मतलब कंपनी के विद क्वालिटी, नए के नए पेरेली वगैरह वैसे सब मिल जाएंगे आपको। तो चलते हैं भाई। गाड़ी अलग ड्यूटी लग रही है जावा, क्या बात है। तो एक बार फुल करते हैं गाड़ी के टायर से करते हैं। मैं पहुँचूँ, घर जाऊँ। चलो घर चलते हैं। आज की वीडियो के लिए इतना ही और मिलते हैं आपसे नई वीडियो में। जब तक के लिए गुड बाय एंड सी यू सून। और भाई अपन मतलब ऑलमोस्ट पहुंचने वाला है। आई नो मैंने वीडियो एंड कर दी थी, लेकिन ये चीज़ मुझे सुनानी है, मतलब ये सुनना। तो चलो वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं भाई रैप बॉन्ग के साथ। वीडियो में मज़ा आया हो तो लाइक एंड शेयर करें, सब्सक्राइब करें एंड फॉर मोर कंटेंट सब्सक्राइब टू गियर अप। आई डोंट नो कंटेंट अगला कब आएगा, लेकिन फॉर मोर कंटेंट सब्सक्राइब टू गियर अप। रिएक्शन देख रहे हो भाई, रिएक्शन।